Hi, good morning, my dear students. So we will continue our chapter, our changing earth beta. Okay, and in this video we shall discuss about the role of the rivers, and earlier we have discussed about the lithospheric plates, about volcano, about earthquake, and about the major landforms. Okay, so now we will read about the role of rivers. Okay, and I hope you all have watched the earlier videos and things are very much clear to you and you are very much familiar with the chapter now. Okay, so now let's read. Work of a river. The running water in the river erodes the landscape. When the river tumbles at steep angle over very hard rocks or down a steep valley side, it forms a waterfall. Okay, so now जैसे बेटा एक नदी बहती है, वह अपने साथ पानी ही नहीं लेके चलती, वह अपने साथ लैंड सैंड पार्टिकल्स, रॉक्स, स्मॉल पार्टिकल्स, स्मॉल रॉक पार्टिकल्स एंड मैनी अदर यूजफुल एसेंशियल एलिमेंट्स दैट आर वेरी मच हेल्पफुल फॉर अ फर्टाइल सोयल इट कैरी विद इट एंड थस फॉर्म अ लैंडस्केप. आपको समझ में आ गया ये बात? I hope this is clear to you. Like what I'm trying to say is, when a river flow, it does not only carry water in it, it carry some useful elements like sand particles, like rocks, like good amount of sand, good amount of water quality. Okay, and that all these elements essentials are very much important for the good quality of crops that are grown in our fields, and thus it forms a landscape. Okay, when the river tumbles at steep angle or very hard rocks or down a steep valley side, it forms a waterfall. Suppose beta, see, this is a diagram and see, these are the top layers, or you can say these are the mountains. Okay, let's suppose these are the माउंटेन्स. ये टॉप फ्लोर है, ये ग्राउंड फ्लोर है. ओके, ऊपर से एक नदी बह के आ रही है बेटा, ऊपर से एक नदी बह के आ रही है और नीचे की जमीन स्लोप पे है. इट इज़ इन द फॉर्म ऑफ स्लोप. ये कैसी है? स्लोप की फॉर्म में है. सो सी दिस, ऊपर से आएगी तो पानी नीचे गिरेगा, पानी नीचे गिरेगा तो, और नीचे क्या है, एक फ्लैट सरफेस है, वहाँ पे पानी इकट्ठा हो जाएगा. ओके, और फिर ये जो ये वाला जो पार्ट है बेटा, इसको क्या कहते हैं? वाटर फॉल, पानी का गिरना. इट इज़ अ वाटर फॉल. ओके, ये क्या है? वाटर फॉल. ओके, बट इट इज़ अ वाटर फॉल. सो आपको समझ में आ गया कि वाटर फॉल कैसे बनते हैं? जब ऊपर से पानी आता है और नीचे की जमीन, नीचे का सरफेस स्लोप के उसमें होता है, तो स्लोप की शेप में होता है, तो पानी ऊपर से नीचे गिर जाता है और वो नीचे गिर के एक रिवर का रूप ले लेता है, या छोटी सी नदी, या छोटी सी ट्रिब्यूटरी, छोटा सा झरना, हम कुछ भी कह सकते हैं. एंड वो जो पानी का गिरना होता है, वो क्या बन जाता है बेटा? झरना बन जाता है. इट फॉर्म्स अ वाटर फॉल. ओके, सो नाउ लेट्स रीड दिस. Do you know there are thousands of small waterfalls in the world? हमारे संसार में हजारों छोटे छोटे से झरने हैं. The highest waterfall in is Angel Falls. Okay, which is the highest waterfall बेटा? The highest waterfall is the Angel Falls, and where it is located? It is located in Venezuela in South America. It is found in South America in Venezuela. Okay, the other waterfalls are Niagara Falls. Where is Niagara Waterfalls located? Niagara Falls is located on the border between Canada and USA in the North America. Okay, on the border of Canada and USA in North America. Okay, and the Victoria Falls on the borders of Zambia and Zimbabwe in Africa. Okay, in Zimbabwe in Africa. See, this is the picture of Niagara Falls. See, let's take a closer look. I hope it is clear to you. Okay, so now let's read. So as the river enters the plain, it twists and turns, forming large bands known as meanders. Due to continuous erosion and deposition along the sides of the meanders, the ends of the meanders loop
come closer and closer. In due course of time, the Minder's loop cuts off from the river and forms cut off lake, also called an Oxbow Lake. At times, the river overflows its bank. This leads to the flooding of the neighboring areas. As it floods, it deposits layer of fine soil and other materials like sediments along its banks. This leads to the formation of a flat, fertile floodplain. The raised banks are called levees. Okay, now let me tell you what are the meanders. बेटा दी मिंडर्स आर अ काइंड ऑफ रिवर्स, ये भी एक तरह की नदियां ही होती हैं, रिवर्स ही होती हैं बेटा. एज द रिवर एंटर्स द प्लेन इट ट्विस्ट एंड टर्न्स फॉर्मिंग लार्ज बैंड्स नोन एज द मिंडर्स. ड्यू टू द कॉन्टिन्यूस इरोजन एंड डिपोजिशन अलोंग द साइड्स ऑफ द मिंडर्स, बेटा लगातार पानी का बहना और अपने साथ कुछ गुणवत्ता एलिमेंट्स लेके आना लाइक गुड अमाउंट ऑफ सेडिमेंट्स, गुड अमाउंट ऑफ सैंड, गुड अमाउंट ऑफ गुड क्वालिटी ऑफ सैंड, गुड क्वालिटी ऑफ सैंड पार्टिकल, रॉक पार्टिकल्स विच आर रियली हेल्पफुल फॉर द सोयल फॉर टू फॉर्म अ फर्टाइल सोयल. सो वट जब एक नदी बहती है तो बेटा वो अपने साथ साथ ये सारे एलिमेंट्स लेके चलती है, और जब वो वहां पे एक जगह से दूसरी जगह पे जाती है तो ये एलिमेंट्स भी उसके साथ साथ चलते हैं, और जहां पे नदी रुकती है वहां पे ये सब उसके किनारों पे इकट्ठा हो जाते हैं, उसके किनारों पे इकट्ठा हो जाते हैं. ओके, इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम द मिंडर लूप कट्स ऑफ फ्रॉम द रिवर एंड फॉर्म्स अ कट ऑफ लेक आल्सो कॉल्ड एन ऑक्सबो लेक. और कभी कभी बेटा क्या हो जाता है, एंड कभी कभी ये हो जाता है कि बेटा जो एक नदी बहती है वो उसकी बीच में से ट्रिब्यूटरीज निकाल दी जाती हैं, छोटी छोटी सी नदियां निकाल दी जाती हैं, और फिर उनको उस नदी का पानी एक जगह पे स्टोर कर लिया जाता है, और उनको क्या कहते हैं, झीले. उनको क्या कहते हैं, झीले. ओके, कभी आपने देखा होगा ना बेटा कि एक बड़ी बड़ी जो रिवर्स होती है ना उनके साथ साथ उनके किनारों पे उनके थोड़ी सी दूर उनका पानी झीलों में इकट्ठा किया जाता है. ओके, एंड दे आर नोन एज द ऑक्सबो लेक, दे आर नोन एज द ऑक्सबो लेक. लेट मी शो यू अ डायग्राम. सी बेटा, दिस इज अ रिवर. ओके, दिस इज अ फ्लोइंग रिवर. ये एक नदी है जो बह रही है. ओके, ऑक्सबो लेक्स. ओके, ये नदी है, इस नदी का पानी यहाँ पे इन झीलों में इकट्ठा कर लिया, मतलब एक जगह पे इकट्ठा कर लिया, इनको क्या नाम दिया गया, ऑक्सबो लेक. ओके, नाउ मिंडर्स, ये मिंडर्स वो बेटा जो इनके साथ साथ चलते हैं. सी दिस, आपको ये छोटे छोटे ब्लैक से दिखाई दे रहे हैं ना, हाँ, दीज आर कॉल्ड मिंडर्स. ओके, नाउ एट टाइम्स द रिवर ओवर फ्लोज इट्स बैंक, और कभी कभी बेटा ऐसा हो जाता है कि जो नदी है वो अपने से ज़्यादा जो उसका लेवल होता है पानी का उस लेवल से ऊपर पानी आ जाता है, और वो फिर उसके किनारों से ऊपर से उतरने लग जाता है, और फिर क्या आ जाती है, फ्लड आ जाती है, बाढ़ आ जाती है. दिस लेड्स टू द फ्लडिंग ऑफ द नेबरिंग एरियाज, और जिस एरिया से जिस वहाँ से नदी बहती है उस एरिया में बाढ़ आ जाती है, फ्लड आ जाती है. एज इट फ्लड्स इट डिपोजिट्स लेयर ऑफ फाइन सोयल एंड अदर मटीरियल्स लाइक सेडिमेंट्स अलोंग इट्स बैंक. जैसे मैंने आपको बताया था कि वो पानी में जितने भी ज़्यादा गुणवत्ता एलिमेंट्स होते हैं उन सब को उस एरिया में डिपोजिट कर देती है और एक अच्छी ज़मीन बना देती है, वहाँ पे फर्टाइल सोयल बना देती है. दिस लेड्स टू द फॉर्मेशन ऑफ ए फर्टाइल फ्लड प्लेन. द रेस्ड बैंक्स आर कॉल्ड लीव्स. The raised banks are called बेटा leaves. Leaves क्या होते हैं, अब आपको पता चला, leaves वो होते हैं बेटा कि जो अपने लेवल से ऊपर पानी उठ जाता है ना, और जो वो पानी फिर नदी से बाहर निकलना जहाँ से निकलता है उसको leaves कहते हैं. ठीक है, as the river approaches the sea the speed of the flowing water decreases. और जैसे ही नदी बेटा समुंदर के किनारे पहुंचती है, कि जैसे गंगा, ब्रह्मपुत्र, सतलुज रिवर, तापी, झेलम, चेनाब, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, all these rivers when reaches to the Arabian Sea, Bay of Bengal, so the speed of the water gets decreased. पानी की स्पीड, तीव्रता कम हो जाती है.
and river begins to break up into a number of streams called distributaries. और फिर जैसे कि वो एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचती हैं, मतलब अपने ओरिजिन पॉइंट से बेटा समुंदर के किनारे तक पहुंच जाती हैं, तो फिर वो जो एक रिवर होती है वो अलग अलग स्ट्रीम्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, और जब वो अलग अलग स्ट्रीम्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है तो उनको क्या कहते हैं, उनको कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटरीज. सो व्हाट आर डिस्ट्रीब्यूटरीज? व्हेन अ रिवर बिगिंस टू ब्रेक अप इनटू अ नंबर ऑफ स्ट्रीम्स देन इट इज कॉल्ड एज द डिस्ट्रीब्यूटरीज. सी आई एम शोइंग यू अ डायग्राम. इट इज द मेन रिवर बेटा, ओके, इट इज द मेन रिवर. ये यहां से बहती हुई आ रही है एंड सपोज दिस इज द सी. ये क्या है? ये एक समुद्र है बेटा, ठीक है, ये पूरा एक समुद्र है नीचे. यहाँ अगर ये चाहती तो यहाँ से सीधी भी तो हो सकती थी डायरेक्ट, है ना, बट ऐसा नहीं हुआ. सी ये समुद्र के पास पहुँचते ही कितने भागों में डिवाइड होगी. वन स्ट्रीम इज कमिंग दिस साइड एंड अमंग दिस स्ट्रीम इट गेट्स डिवाइडेड इनटू टू अदर स्ट्रीम्स. इट इज कमिंग स्टेट. वन स्ट्रीम इज कमिंग फ्रॉम दिस, वन स्ट्रीम इज कमिंग फ्रॉम दिस एंड सी अमंग दिस स्ट्रीम हाउ मैनी स्ट्रीम्स आर कमिंग आउट. 1, 2, 3, 4 and 5. 5 स्ट्रीम्स. सो सी हाउ मैनी स्ट्रीम्स हैव कम फ्रॉम ओनली अ सिंगल रिवर एंड ऑल दी स्ट्रीम्स ब्रेकिंग डाउन इंटू डिफरेंट लाइन्स आर कॉल्ड एज डिस्ट्रीब्यूटरीज. ये क्या कहलाती है बेटा? डिस्ट्रीब्यूटरीज. द रिवर बिकम्स सो स्लो डैट इट बिगिन्स टू डिपोजिट इट्स लोड. और वो बेटा वो इतनी धीमी हो जाती है कि जो उसमें लोड होता है ना बेटा, हेयर लोड मीन्स रॉक पार्टिकल्स, सैंड पार्टिकल्स, क्ले एंड ऑल अदर इम्प्योरिटीज डैट इट कैरिड अवे फ्रॉम वन प्लेस टू दी अनदर प्लेस. एंड जो वो रास्तों में से भी अपने साथ उठाती हुई लेके चली थी, वो सारा का सारा लोड समुद्र में आने से पहले ही डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है किनारों पे, ओके. और कुछ जो हैवी पार्टिकल्स होते हैं वो नीचे बैठ जाते हैं, ज़मीन में बैठ जाते हैं. एंड दी अदर्स दोज हु आर लाइटर इन पार्टिकल्स दे डिपॉजिट एट द साइड्स ऑफ द रिवर, ओके. ईच डिस्ट्रीब्यूटरीज फॉर्म्स इट ओन माउथ. द कलेक्शन ऑफ सेडिमेंट्स फॉर्म ऑल द माउथ्स फॉर्म ए डेल्टा. और जब सारी की सारी मेन रिवर की डिस्ट्रीब्यूटरीज अपने माउथ ओपन करती हैं, मतलब अपनी स्ट्रीम्स ओपन करती हैं और सभी सेडिमेंट्स को डिपॉजिट कर देती हैं, द कलेक्शन ऑफ द सेडिमेंट्स फॉर्म्स ऑल द माउथ्स फॉर्म्स ए डेल्टा. और वो क्या कहलाती हैं बेटा? वो कहलाती हैं डेल्टा. वो वहाँ पे एक डेल्टा बनाती हैं. आई होप द कंसेप्ट ऑफ रिवर इज द क्लियर टू यू and how the flood occurs when the river takes the high level water and the water comes above the level, then the flood areas or the flood occurs and it deposits the fertile land in the areas of flood because it carries the essential important impurities in water through flood. और ठीक है, बाढ़ के सारे वो उन areas को fertile बना देती है, okay. And this is delta. These are the explanation of distributaries and stream. I hope it is clear to you. Thank you.